क्या कह रहे हो? मेरा मोबाइल कार में रह गया। कार नंबर है 5198 आईटी का प्रोग्राम। 5198 ऑटो कौन सी गाड़ी है? 5198 सर जी, आपकी गाड़ी में किसी का फोन रह गया। हाँ, वो आ रहे हैं पीछे से, उन्होंने बोला रोक के क्यों आ रहे हैं। कोई नहीं यार।